तो हेलो व्यूवर्स, आज हम बना रहे हैं कफ और कोल्ड के लिए एक रेमेडी। एक पैन में, नॉनस्टिक पैन में हम लेंगे थोड़ा घी, उसमें ऐड करेंगे गेहूं का आटा। गेहूं के आटे को अच्छे से कलर चेंज होने तक भूनेंगे हम स्लो फ्लेम पे, अच्छे से खुशबू आए तक। उसके बाद हम उसमें जैगेरी का पानी बनाएंगे। जैगेरी के पानी को उबाल लेंगे, हम जैगेरी वाटर बनाएंगे। इस गेहूं के आटे में हम मिलाएंगे जैगेरी का पानी और स्लो आंच पे धीरे धीरे इसको कंटिन्यूसली स्टीर करेंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहे, और इसे गरम गरम इंजॉय करेंगे कफ के लिए या कोल्ड के लिए।